ये फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन है हायर का, जहाँ पे कस्टमर का प्रॉब्लम हो रहा था, ड्राम का वहाँ पे साउंड आ रहा था, जब भी स्पिन में डाल रहा है तभी ड्राम के वहाँ से साउंड आ रहा है। तो हम उसको चेंज करने वाले हैं। तो ऑफिस में हम ड्राम को लेके आ गया, मतलब वॉशिंग मशीन को उठा के लेके आ गया ऑफिस में। अब चेंज करने वाले हैं ड्राम। तो हम पहले इसको खोल लिया था, पूरा ढक्कन इसको अच्छा से खोल लेंगे। खोलने के बाद इसका जो हम खोलेंगे, इसका जो ड्राम का जो बैलेंसर है वो खोल लेंगे। उसके बाद धीरे धीरे सब कुछ खोल लेंगे। यहाँ पे हम तीनों आदमी था, कहीं कि ऑफिस में कोई काम नहीं था, तो तीनों मिलकर हम लोग ड्राम चेंज करने का काम कर रहा था। तो आप लोग को दिखा रहा है, आपको देखिए वीडियो में, देखिए ड्राम का जो बैलेंसर होता है वो हम लोग पहले खोल लेंगे। खोलने के बाद देखिए ड्राम रखा हुआ ऑफिस में, नया ड्राम, उसको लगाने वाले हैं। देखिए आप लोग को ये वाला खोलने के बाद ही ड्राम लगाएंगे। तो आप लोग को हम बता दे रहे हैं, अगर फ्रंट लोडिंग ड्राम का अगर साउंड होगा तो ड्राम अगर चेंज करेंगे तो ऐसे आप लोग चेंज कर सकते हैं। तो ड्राम अभी चेंज करेंगे। ये मेरा दोस्त है, एक काम करने के निकल जा रहा है, हम अभी ड्राम चेंज कर